हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं हूं सत्येंद्र राजभर और आप देख रहे हैं सत्येंद्र अर्निंग टेक। तो दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाला हूं कि आप जो है अपने वीडियो का जो है वॉल्यूम कैसे क्लियरली बनाएं, जो अपने वीडियो का आवाज़ जो है बिल्कुल अच्छी तरीके से कैसे बनाएं। बहुत लोग होते हैं जो कि माइक ले लेते हैं 1000, 500, 2000, यहाँ तक 20-20 हज़ार का लोग माइक लेते हैं, लेकिन ना तो आपके पास माइक है और ना ही आपके पास लीड है और ना ही आपके पास वायरलेस है। तो बिना माइक बिना वायरलेस के आप अपनी आवाज़ को कैसे बेहतरीन बना सकते हैं, इस वीडियो में आपको जानकारी मिलेगी। यही इस वीडियो में मैं यही बात करने वाला हूँ कि आप अपने वॉइस को बिल्कुल क्लियरली कैसे बना सकते हैं। इसी टॉपिक पर हम बात करने वाले हैं। तो वीडियो को वेट फॉर इन, वीडियो को लास्ट तक देखना और चैनल को सब्सक्राइब करना अगर आपको वीडियो पसंद है तो। वो भी बिल्कुल फ्री होता है। चैनल को सब्सक्राइब करो, बेल आइकन पर क्लिक कर देना और हाँ, कमेंट बॉक्स में लिख कर बताना कि मेरा वीडियो आप कहाँ से देखते हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आप क्या करोगे, काइनमास्टर ओपन कर लोगे, क्योंकि काइनमास्टर से बहुत ही अच्छा जो है आवाज़ की क्वालिटी आता है और जो है आवाज़ का बैकग्राउंड जो है रिमूव करने में बहुत ही बेहतरीन आवाज़ इसका आता है। जैसे ही काइनमास्टर आप ओपन करोगे आपके पास खुलकर कुछ इंटरफेस ऐसा आ जाएगा। तो आपको क्या करना है, क्रिएट पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे आपको रेशियो आ जाएगा 69 रेशियो जो होता है लॉन्ग वीडियो का होता है, 960 रेशियो होता है जो है शॉर्ट वीडियो का होता है, रील वीडियो का होता है, और 1:1 होता है जो है ये फेसबुक इंस्टाग्राम के लिए ये भी होता है। तो हमें लॉन्ग वीडियो बनाना है तो 69 रेशियो हम सेलेक्ट कर लेंगे, फिर क्रिएट पर क्लिक कर देंगे। जैसे ही क्रिएट पर क्लिक करेंगे फिर उसके बाद आपके पास खुलकर ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। तो हमें यहाँ पे वो वीडियो लेना है जिसका वॉइस हमें क्लियरली बनाना है, जिसका हमें वॉइस का बैकग्राउंड जो है रिमूव करना है, वो वीडियो हम सेलेक्ट कर लेंगे। तो मुझे ये वाला वीडियो लेना है, ये वाला वीडियो लेना है। पहले जितना ख़राब भाग है उसको हम कट कर देंगे। तो इतना जो ख़राब भाग है तो आपको ट्रिम पर क्लिक करना है और आपको इधर देखिए ट्रिम लेफ्ट वाला भाग मुझे हटाना है, तो ट्रिम लेफ्ट पे क्लिक करूँगा, ये हट जाएगा इधर वाला भाग। ट्रिम राइट वाला भाग अगर आपको हटाना है तो आप इधर आके ट्रिम राइट पर क्लिक करोगे, ये हट जाएगा कुछ इस प्रकार से। और आपको मैं इसका वॉइस सुना देता हूँ पहले कैसा है। हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं हूं सत्येंद्र राजभर और आप देख रहे हैं सत्येंद्र अर्निंग टेक। तो दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाला हूं कि आप जो है अपने वीडियो का जो है वॉल्यूम कैसे क्लियरली बनाएं, जो अपने वीडियो का आवाज़ जो है बिल्कुल अच्छी तरीके से कैसे बनाएं। बहुत लोग होते हैं जो कि माइक ले लेते हैं 1000, 500, 2000। दोस्तों, इस वीडियो में आपको देखने और सुनने को मिला होगा कि बाहर का आवाज़ जो है कितना आ रहा है। कोई बकरी चिल्ला रहा है, कोई बच्चा चिल्ला रहा है, कोई पक्षी बोल रहा है। तो ये सब हटाने के लिए आपको क्या करना है, इस वीडियो पे क्लिक करना है और आपको नीचे आना है। इधर नीचे आना, देखिए यहाँ पे नॉइस रिमूवर लिया, देखिए यहाँ पे नॉइस रिमूवर दिया है, इस पर क्लिक कर देना है आपको। जैसे इस पर क्लिक करोगे देखिए प्रोसेसिंग नॉइस रिमूवर प्रोसेसिंग लेगा, फिर उसके बाद 100 तक जाएगा। 100 तक जाने के बाद इसका हम आपको वॉइस जो है इसका सुनाएंगे। उसके बाद आपको खुद ही समझ में आएगा कि मतलब क्या डिफरेंट है इसमें। तो दोस्तों, जो है ये 100 तक हो गया है और हम अब इसको प्ले करके दिखाते हैं इसका वॉइस कैसा है। अब हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं हूं सत्येंद्र राजभर और आप देख रहे हैं सत्येंद्र अर्निंग टेक। तो दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाला हूं कि आप जो है अपने वीडियो का जो है वॉल्यूम कैसे क्लियरली बनाएं, जो अपने वीडियो का आवाज़ जो है बिल्कुल अच्छी तरीके से कैसे बनाएं। बहुत लोग होते हैं जो कि माइक ले लेते हैं 1000, 500, 2000। दोस्तों, सुन पा रहे हैं आप अपने वीडियो का बैकग्राउंड कैसे हटा सकते हैं, कैसे रिमूव कर सकते हैं। आपको डिफरेंट तो दिखा ही होगा बिल्कुल। उसके पहले वाले वीडियो में जो है थोड़ा आवाज़ आ रहा था, बाहर के लोग चिल्ला रहे थे, सुनाई दे रहा था, लेकिन इस वीडियो में आपको जरा से भी नहीं सुनाई देगा। बस वन क्लिक का आपका काम है। काइनमास्टर में जाके जो है नॉइस रिमूवर पर क्लिक करोगे, उसको इनेबल कर दोगे, थोड़ा प्रोसेसिंग लेगा 100% तक। उसके बाद जो है जो भी आपका वॉइस नॉइज है वो रिमूव कर देगा बिल्कुल क्लियरली तरीके से। तो आप इस तरीके से अपना वॉइस रिमूव कर सकते हैं और उसको हटाकर अपने वीडियो की क्वालिटी जो है, अपने वॉइस की क्वालिटी जो है अच्छी तरीके से बना सकते हैं। तो दोस्तों, आपको वीडियो कैसा लगा एक कमेंट बॉक्स में लिख कर बताना, और वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर करना। और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ यार चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक कर दो, क्योंकि ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो इस चैनल पर देखने को आपको
रेगुलर मिलेगा। तो चलिए मिलते हैं किसी नेक्स्ट और मजेदार वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।